नमस्कार दोस्तों, योर हेल्थ डॉक्टर में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों, आपकी काली खांसी हो, सूखी खांसी हो या बलगम वाली खांसी हो, आपको 2 दिन में जड़ से खत्म हो जाएगी। बस आपको एक छोटा सा घरेलू उपाय करना है। सर्दियों का मौसम आते ही और अधिकतर लोग सर्दी, जुकाम, खांसी आदि से परेशान हो जाते हैं और सीने और नाक में कफ जमा होने लगता है। इन समस्याओं से व्यक्ति सर्दियों में बेहद पीड़ित होता है। ये छोटी छोटी समस्याओं का आपके कामकाज पर भारी असर पड़ता है। खांसी की वजह से आपका न सही से सांस ले पाते हैं और न बोल पाते हो, न आप सो पाते हैं। हालांकि खांसी के लिए बाजार में बहुत सारी दवाइयाँ और सिरप भी मौजूद होते हैं, लेकिन वह इतने असरदार नहीं होते। उनको जब तक पिए तब तक ही असर रहता है, लेकिन जड़ से सर्दी जुकाम नहीं जाता। तो आपको हम कुछ ऐसे ही घरेलू उपाय बता रहे हैं। दोस्तों, दरअसल कफ सिरप में कुछ ऐसी चीजें मिली होती है जिसकी वजह से आपको हल्का नशा सा हो जाता है। इसलिए पीने के बाद आपको कुछ नहीं सूझता, बस आप सो जाते हैं। यहाँ तक कि रात को कफ सिरप पियो तो अगले दिन सिर भारी भारी रहता है। तो फिर ऐसे में क्या किया जाए? हम आपको एक ऐसा घरेलू और आयुर्वेदिक उपाय बता रहे हैं जिससे आपको जितनी भी खांसी होगी वह सब दूर हो सकती है। दोस्तों, सभी के घरों में लौंग तो होती ही होगी। बस फिर जब आपको खांसी आए तो कफ सिरप नहीं बल्कि इसी लौंग की मदद ले। एक चिमटे की मदद से लौंग को सीधी आग में हल्का सा भून ले। भुनी लौंग हल्की सी फूल जाती है। एक बार में 3 से 4 भुनी लौंग चबा लीजिए। ये थोड़ी तीखी तो लगेगी, लेकिन आपको महसूस होगा कि अगले ही मिनट में आपकी खांसी कम हो जाएगी। लौंग में पोटेशियम होता है, सोडियम, फास्फोरस, आयरन, मैग्नीशियम, आहार फाइबर, आयोडीन और विटामिन के होता है और विटामिन सी होता है। इसमें ओमेगा 3 फैटी एसिड, कैल्शियम भरपूर मात्रा में पाए जाते हैं। इसके एंटीबैक्टीरियल तत्व जो खांसी और देर तक खांसी होने से पैदा हुए गले में दर्द में भी आराम देती है। साथ ही लौंग में मौजूद इथेनॉल के कारण लौंग बलगम हटाता है और शरीर को गर्माहट देता है। आप 2 से 3 बार एक दिन में भुनी लौंग खा सकते हैं। लौंग खाने के और भी अन्य फायदे होते हैं। अगर आपको दांत में दर्द रहता है तो आपको लौंग का सेवन करना चाहिए। इसके सेवन से दांतों के दर्द दूर हो जाता है। अगर आपके मुंह से बदबू आती है तो इसके सेवन से आपके मुंह की दुर्गंध भी दूर हो सकती है। अगर आप उल्टी या मतली महसूस कर रहे हैं तो लौंग का सेवन करें। इसके अलावा पाचन क्रिया और अन्य पेट की समस्याओं से राहत पाने के लिए भी आप लौंग का सेवन कर सकते हैं। तो दोस्तों, यदि आपको कभी सर्दी, जुकाम, खांसी या दांतों में दर्द कुछ भी हो तो आप लौंग का इस्तेमाल एक बार जरूर करके देखें। तो हमें उम्मीद है कि आज की वीडियो आपको काफ़ी पसंद आई होगी। यदि आज की वीडियो आपको पसंद है तो आप इसको अधिक से अधिक लाइक और शेयर करना ना भूलें। और इसी प्रकार की वीडियोस देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। सब्सक्राइब करना बिल्कुल मुफ्त है। धन्यवाद।